मिस्त्रियां कारां दा वर्कशॉप है मेरी। मैं गड्डी लेके आया खड़ा बस अंदर लाया तो मुड़ मैं तेन दसा भी ओदा खर्चा कितना है। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਕਿ मां गड्डी आ गई है वेख इसनु ये देख क्या नुक्स है ट्रक च मार खलोता ट्रक वाली तो अगू फिसदी है जा ये वोटां दे बनी रही है तो अंदर कुटिया कर। बहरहाल जितना मर्जी खर्चा होवे मैनू सही बना दे जे ले आवा मैनू अगली मालूम ही ना होवे भाई वो है नहीं है तो मालिक ना जा मैं तो हॉल बंद है किधर टैक्सी चलती रही है। तो तू समझा मिस्त्री खांदे टैक्सी दी खट्टी और ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਰੱਬੇ ਹੁੰਦੇ टैक्सी होवे मालकी होवे ऐसा तो नुक्स करना जा मैं जगत चाड़िए उत्तू मोड़ी वाल मालूम होंदी तल्लू तो पूरी मोन होई पई जेड़ी जेड़ी शाय घरू पा के देसे ओ लिखिया ते मेरे कोल पैसे लावे ये तो देवनी होए थोड़ा खर्चा होंदा पिया जी ओए कुछ थोड़ा खर्चा है बड़ा खर्चा है हां एडी का बंदे फना कीती है हुन तक गेर ही फसदा ये आदर ने ट्रक के लगी ना तो ना किधर कड्डा ने शेर मरेंदी बच्ची बच्चू हो रहा है कच्चा हाथ है किदाई मरेंदा वतरिया तू बहरहाल ठीक कर इस हफ्ते मेरे चढ़न दी बने बहरहाल हुन अगा जेवें सही न तो छुवर दी उम्र पूछे कच्चियां ने दे दे दूज ते मील तू मालूम होती छुवर सिखदे होंदे तू इतराज ना कर मैं ते छुवर तो आंदी ते सिखाइंदा कर बहरहाल जिले मैं आवा ना इन ठीक कर तेरे अंदर चढ़ के जावा चढ़ के वैसे इंशाल्लाह हां मोटे नाल देख के ले आंदी है ना बिल्कुल तू खक से दे स्टार्ट हो वाह भाई वाह बड़ा मिस्त्री होए बड़े कंप्यूटर हार लवा लो तू आ जाइए सोची तो बुब्बा फुटे तेनू आखे अगला सामान सारा कर ले जेड़ा जेड़ा नवा पावे वो पा तू मैं तो पैसे ही नवे दे लेने हां महंगाई भी बहु ही ने ये मशहूरी करनी है ना तो आपने कोई बाहर टांग खलार वो अगर टंगी खलोती है सड़ी हुई हाँ वो आग लगी आई का मार दिन तो मैं टांग खलारी बात मशहूरी है इतना है बिल्कुल तेरा नाम सुने है हाँ तेरे पियो ही एक बार मेरे को बनवा गया प्यादा जेड़ियां आईया था इधर गले सारे तो सब देख लो बाल सिखाने बिगड़ गई आपने गवाड़ दा मिस्त्री है पिया मैं तो अदरू पूछना मैं ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਚੜਿਆ ये पाना शाना कोई नहीं चक नाल काबला पियो को लेना ਇਹ ਥਾਰ ਬੜੀ ਸੌੜੀ ਹੈ हां ਛੋਕਲਾ ਤੇ ਕਾਬਲਾ ਚੜਨਾ बारा ठोक लेंदा पिया सलन सर तत्ता नाक दा बेड़ा बोट जासी है नहीं मैं पिट्टू करने वाला नहीं करो मैं अंदर काम करे ना मेरे दो जौड़े जेड़े पिछू खलोते करे ट्राई मिस्त्री हां मिस्त्री ट्राई हो तो टाकी चाकी चूर मारी चमकाई डाटी बिल्कुल प्यो पुत गले च रोंदे खलोते नहीं वो तो नहीं जेड़ी असल आ जांदी जी लगा बैठा मैं तो बुला ही नहीं अच्छा मैं पता लग गया मैं आखा जेड़ा तन्नू हेठू सिर नहीं पिया कढेंदा हाल तैयार नहीं होई भाई कोप कढने बंदे जी हां तैने मैं वो हथियार ही नहीं विखाया जेड़ा मांदरू मरेंदा बैठा तेनू मुंह मंगे पैसे दे सा मैनू सिद्धि करके दे इंशाल्लाह इन सिद्धि हो सिद्ध मैं तन्नू कह दसा हां हां पता नहीं लग सी टुकी दे वही नहीं भाई ਤੁਹਾਨੂੰ आवाज ही ना सुनी सी सलन सर दाई बस ये आवाज आई तो मुड़ गया मिस्त्री ये बिच मुबलेल कोई नहीं पैदल तेरा पियो टुक्का नाल सुने गया नहीं वो पैप लीक है ते पैप तेल सारा भी ठीक ही है मैं अन्ना मुझी दवाई आ चुआ के नजर ना में ना तो एक वो आई थी खलोती है 3-4 महीने हो गए खलोती है ता ओवर कर दे
ओवर नहीं कर गई कदीरो छड़ियो आवाज 4 महीने दी बीमार है साल अच्छा दिहाड़ियां करते जी तेन गल तो मेरे नाल ने हां गल तेरे नाल है गड्डी जो तो कोल खड़ी है गल तेरे नाल नहीं ठोकी के नाल हां ਹੁਣ ਬੈਕ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਹੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੋਂ ਅੱਬਦਾ ਪਿਓ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਸੇ शीशा कोका काबला जैसा पवे दी पा तू ਅੱਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਬੈਕ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਟਰੱਕ ਨਾ ਚੜਿਆ तू कोशिश ही करा दे मालूम हो बे प्लेटफार है नवी ते चढ़ा हुआ है प्लेटफार्म ओ हो ही नहीं हट्टी ला सट्टो तो पियो पुत्र उस ते चढ़ो जे दा पत्ता ही कोई नहीं तेरे अंदरू ले जाविए तो मोड़ी 76 मॉडल लिखो है मुड़ क्या फायदा मेरा चांद दादा हो रे क्या प्लेटफार्म तो ਤੁਹਾਡੀ ਮਸਜਿਦ ਤਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣ तैन मार कटाएंगे अगर जाने सार जाट बुलाया कागज कही ना मां का निकाह नामा भी खाई सारे कागज इकट्ठे पाए तो बिजली भाग गई है बोल के चाह बैठा तो उलामा भी दे बिजली उठाई रोड ते आई बिजली रोड पे आई बस उन्हें कमले टबरो पहली बारी के दी ला लई नहीं अगे चढ़ते रहते तो किताई मार नहीं आई हाँ नहीं लगनी तो लगनी आई भावे तू हो गया भावे कोई हो गया कहे न कहे न लगना जरूर आई बिल्कुल ओवरटेक की ता लगी है हाँ अबू बैरियल नजर नहीं आया नहीं आया हालांकि गड्डी दे प्यो दे ना ते धक्की कंदी रे बदा ये कोई शरीयत वाली है भाई बाबा चढ़ सकदा ते मैं नहीं चढ़ सकदा नहीं नहीं सारे चढ़ो तो ड्राइवर को क्यों पूछ दो भावे झूड़ा ही हो कौम के ये तू सुना को कारोबार ही नहीं है या हिकल ही नहीं जिम्मेदार है चढ़न कान ਲਈ ਇਹ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ हाँ भाई बच्चे जी ਤੁਹਾਡੇ इस्लामाबाद पढ़ दिए जी लो ते मूत्रना ते अपना नाश्ता तैयार हुआ है बड़े लोग इन्हें करे तेन नाश्ते का पता लग गया तू तो कह जिम्मेदार का पुत्र में आता बाबा जिम्मेदार होवे गरीब होवे जेड़ा कारोबार है हर बंदा कर सकता जेल तू कौम पहले पूछया ते मोड़ में इधर लाया मैं नहीं हूं तो मैं सीधी कीती गला मैनू सीधी चाहिए मेरे इठू निकले ते मोड़ी डिंगी रे लानत मेरे मुंह से लानत अगे नूर वसदा तेरे मुंह मेरा कार्ड घर ला गया कि मुल्क ही खराब हुई तो मुड़ तेरा पता सोचता ओ तो तुस अपनी मशहूरी कान देंदे हो ना हां टांग खलारो हां बिल्कुल टांग खलारो बिल्कुल टांग खलारो गुलाम फरीद मिस्त्री अपने पास से पे पिया ਹੁਣ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਕਢਾਈ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਲਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇਲ ਬਹੁ ਪੀਂਦੀ ਕਾਰ ਬੈਠ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਸਹੀ ਕਰਾਨੇ ਉਹਦਾ ਹੁਣ ਟਰਾਈ ਟਰਾ ਕੇ ਤੂੰ ਤੇ ਲਾ ਲੈਵੇਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਬਗੈਰ ਤੇਲ ਜਲਦੀ ਵਧੀਆ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਸਟੂਪਾ ਸ਼ੂਪਾ ਹੀ ਨਵੀਆਂ ਪਵਾ ਲਓ ਦਮੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਪਿਓ ਤੇਰਾ ਫੂਕਣ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਟੂਪਾਂ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੀ ਖਤਮ ਹੈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਟਾਇਰ ਹੀ ਬਗੈਰ ਟੂਪ ਤੋਂ ਆਏ ਵਧੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਦਿਹਾੜੇ ਘਟ ਗਈ ਇਹਨੂੰ ਹਾਲਤ ਹੈ ਟੂਪ ਰੱਖੀ ਘਰ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਟੂਪ ਰੱਖੀ ਹੋਇਆ